ये एक हमने कॉलोनी बनाई है अपनी बडीज़ के लिए, जिसको डेकोरेट करने के लिए हमने काफ़ी जद्दोजहद की थी। ये पिंजरा है हमारा, पूरा जीने के नीचे हमने पिंजरा बनाया हुआ है। कुछ अलग ही आपको यूनिक देखने को मिलेगा। पूरी कॉलोनी हमने बनाई हुई है अपनी बडीज़ के लिए, ताकि वो आराम से थोड़ा सा खेल कूद सके इसके अंदर। और इसमें हमने डायमंड बर्ड रखी हैं। सर्दी का टाइम है तो इस वजह से हमने इनको ढक के रखा हुआ है, क्योंकि हवा चलती रहती है इस वजह से। और आप देख सकते हैं हमारी बडीज़ को भी बैठी हैं वो, ये देखिए। कुछ अदर बर्ड्स भी हैं हमारे पास में, जैसे ये हैं, ये हमारे पास ब्लैक में है, ये हमारे पास वाइट में भी है हमारे पास। बडीज़ का पूरा एक रखा हुआ है। ये डॉल हाउस को हमने बडीज़ का घर बना दिया है। देखिए बर्ड्स का घर बन चुका है। बहुत प्यारे प्यारी बडीज़ है हमारे पास में। आप देख सकते हैं इतनी प्यारी बडीज़ हैं। जो मैं आपको बता रहा था, ये ब्लैक में और एक वाइट में है, ये देख सकते हैं। और अभी हमारी बडीज़ को मस्ती सूझ रही है, कुछ सो रही हैं, कुछ मस्ती कर रही हैं। थोड़ी साफ़ सफाई में बिज़ी है यहाँ पर, आप देख सकते हैं, ताकि इम्प्रेस कर सकें। और ये बड़ी थोड़ा अपना घोंसले के लिए, ओहो, अंदर से दूसरी वाली बड़ी ने निकल कर उनको कह दिया नहीं ये हमारा घर है, आप यहाँ से थोड़ा अलग जाइए और थोड़ा कहीं और सोचिए। ये आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत परिंदे हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत परिंदे हैं। ये हमने डेकोरेशन वाले स्टिक का इस्तेमाल करते हुए बडीज़ की कॉलोनी बनाई है। फिर हमने चेन का इस्तेमाल करते हुए, चेन को यूज़ करके उसको ड्रिल करके हमने इस तरीके से वो लगाई है। और कुछ घोंसले भी लगाए हुए हैं ताकि बडीज़ को थोड़ा सा अपनापन लगे। ये हमने इनके लिए झूला लगाया हुआ है, वो आराम से इसमें झूल सकें, खेल सकें। और थोड़ा सा पौष्टिक मैं आपको फूड भी दिखा देता हूँ जो हमारे बडीज़ का है। आप देख सकते हैं ये थोड़ा ठंड के टाइम पे थोड़ा सा इनके खाना हमने मल्टीविटामिन करने की कोशिश की है, मतलब हमने इनको मिक्स किया हुआ है, काफ़ी विटामिन इसके अंदर मिक्स किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। ओहो हो वाओ, ये देखिए कितनी ज़्यादा खूबसूरत हमारी बड़ी लग रही है यहाँ पे बैठी हुई। ये देखिए इनकी खूबसूरती को निहारिए। साउंड इतना प्यारा इनका आता है, मन करता है कि बैठे रहें और सुनते रहें, बस बैठे रहें और सुनते रहें। चलिए गाइज, अब हम अपने बडीज़ को गुड नाइट कहते हैं और अलविदा कहते हैं। बाय बाय।